क्या आपने कभी बकरियां देखी हैं जिनके कान इतने लंबे होते हैं? मिलिए गुलाबी पेतरी बकरी से, जो पाकिस्तान की एक खास नस्ल है और अपने लंबे लंबे कानों की वजह से सबका ध्यान खींच लेती है। इनके कान इतने लंबे होते हैं कि जमीन को छूने तक आ जाते हैं। लेकिन सिर्फ इनके लंबे कान ही नहीं, बल्कि ये बकरी दूध और मांस के लिए भी काफी पसंद की जाती है। गुलाबी पेतरी बकरियां स्वभाव से बहुत शांत और दोस्ताना होती है, इसलिए इन्हें संभालना आसान होता है। यही वजह है कि पाकिस्तान के अलावा अमेरिका और चीन जैसे देशों में भी लोग इन्हें पालतू जानवर की तरह रखते हैं।